कहानी है हमारे नन्हे शेर की। नन्हा शेर जिसे अपने जंगल से बहुत प्यार था। नन्हा शेर कभी तितलियों के पीछे भागता तो कभी गिलहरी के साथ पकड़म पकड़ाई खेलता। जंगल के कई छोटे बड़े जानवरों और उनके बच्चों के साथ नन्हे शेर की खूब अच्छी दोस्ती थी। वो सबके साथ खेलता था। नन्हा शेर तो खूब मजे में था, पर नन्हे शेर के पापा, हाँ, जंगल के राजा, वो बहुत परेशान थे। जानते हो क्यों? उनके बेटे को दहाड़ना जो नहीं आता था। मैं नन्हे शेर को कैसे समझाऊं कि वो गिलहरियों, बंदरों, कछुओं के साथ खेलने के लिए नहीं बना, बल्कि वो तो जंगल का राजा बनने के लिए बना है। लेकिन अगर वो दहाड़ेगा ही नहीं तो जंगल का राजा कैसे बनेगा? लगता है मुझे किसी और की मदद लेनी पड़ेगी नन्हे शेर को दहाड़ना सिखाने के लिए। पता है आपको आज मुझे कितना मजा आया। गिलहरी मुझे पकड़ ही नहीं पाई, यहाँ तक कि पकड़म पकड़ाई में मैंने जिराफ के बच्चे को भी हरा दिया पापा। हाँ नन्हे शेर, मुझे पता है तुम्हें अपने दोस्तों के साथ खेलने में बहुत मजा आता है, लेकिन तुम्हें दहाड़ना सीखना होगा और उसके लिए जैसा मैं तुम्हें कहूँ वैसा तुम्हें करना पड़ेगा। मैंने किसी को बुलाया है, मुझे लगता है कि वो तुम्हें अच्छे से दहाड़ना सिखा पाएंगी। तभी वहां पर बिल्ली मौसी आई। बिल्ली मौसी को देखकर नन्हा शेर तो गुफा के ऊपर चढ़ गया और बिल्ली मौसी बड़े इतरा कर शेर राजा से बोली, शेर राजा, आज आपको मेरी जरूरत कैसे पड़ गई? अरे मौसी, आपकी जरूरत तो हमेशा ही रहती है। मैं चाहता हूँ कि आप नन्हे शेर को दहाड़ना सिखाएं। मैं? हाँ, बिल्कुल, क्यों नहीं। मैं आपकी रिश्तेदार हूँ, मैं तो आपके काम जरूर आऊंगी। ओहो नन्हे शेर, मुझसे डरो नहीं, नीचे आ जाओ, चलो मेरे साथ, हम दहाड़ना सीखेंगे, मैं बहुत प्यार से सिखाऊंगी। नन्हा शेर बेचारा क्या करता, बस बिल्ली मौसी आगे आगे और नन्हा शेर पीछे पीछे। लेकिन शेर के पास से हटने के बाद बिल्ली ने रंग बदल लिया और बिल्ली नन्हे शेर को बोली, हाँ नन्हे शेर, तुम्हें पता है मैं तुम्हारे पापा से भी बड़ी हूँ, तो मेरे सामने कोई भी शैतानी मत करना, वरना ये पंजा देख रहे हो, छोटा सा है पर बहुत जोर से लगता है। हाँ मौसी, मैं बिल्कुल शैतानी नहीं करूँगा, आप जैसा बोलेंगी वैसा ही करूँ। नन्हे शेर ने घबरा कर कहा। चलते चलते नन्हे शेर को बीच में गिलहरी मिली। गिलहरी ने नन्हे शेर को आवाज दी, अरे नन्हे शेर, कहाँ जा रहे हो? मैं बिल्ली मौसी से दहाड़ना सीखने जा रहा हूँ। गिलहरी ने सोचा, अरे ये बिल्लियां कब से दहाड़ना सिखाने लग गईं? पर वो क्या कहती, तब तक तो नन्हे शेर और बिल्ली मौसी आगे निकल गए थे। बिल्ली मौसी ने नन्हे शेर को कहा, नन्हे शेर, मुझे ध्यान से देखो और मैं जैसा कर रही हूँ वैसा ही करो, तुम बस अपने आप ही दहाड़ना सीख जाओगे। हाँ बिल्ली मौसी, आप मुझे बताओ कैसे करना है, मैं एकदम अपनी बड़ी बड़ी आंखें करके आपको देख रहा हूँ। देखो नन्हे शेर, ऐसे अपनी गर्दन को थोड़ा सा टेढ़ा करो और बोलो, हाँ बिल्ली मौसी, मैं समझ गया, चलो चलो पापा को सुनाते हैं दहाड़ना, मैं उनके सामने दहाड़ के दिखाऊंगा। लीजिए महाराज, आप तो कह रहे थे कि नन्हा शेर दहाड़ना नहीं सीख पा रहा है, मुझसे तो एक ही बार में सीख गया। अरे वाह नन्हे शेर, तुम दहाड़ना सीख गए, जरा दहाड़ के तो दिखाओ जरा। नन्हे शेर ने बिल्कुल वैसे ही किया जैसे बिल्ली मौसी ने उसे बताया था। उसने अपनी गर्दन थोड़ी सी घुमाई और बोला। नन्हे शेर की ये आवाज सुन के शेर जोर से दहाड़ा। ये क्या है, म्याऊं म्याऊं, ये तो बिल्ली की आवाज है, शेर की तरह दहाड़ना थोड़ी है। रहने दो, कोई नहीं सिखा पाएगा नन्हे शेर को दहाड़ना। इतना सुन के बिल्ली की तो जान ही निकलने वाली हो गई। वो जल्दी से वहां से भाग गई और नन्हा शेर गुफा के पीछे जाके छुप गया। कैसे समझाऊं नन्हे शेर को कि अगर वो दहाड़ना नहीं सीखेगा तो शेर कैसे बनेगा।
लगता है जंगल के सबसे बड़े जानवर की मदद लेनी पड़ेगी अब तो। ऐसा सोचकर शेर ने हाथी को बुलाया। हाथी को देखकर नन्हा शेर शेर के पीछे छुप गया। पिताजी, ये तो बहुत बड़े हैं, मैं इनके पीछे कैसे जाऊंगा? इनका इनका बच्चा अच्छा है, वो छोटा है, उससे मुझे डर नहीं लगता, पर ये तो बहुत बड़े हैं। हाँ हाँ, तुम इन्हीं के साथ जाके दहाड़ना सीखो, है ना हाथी? आप नन्हे शेर को दहाड़ना सिखा देंगे ना? हाँ महाराज, बिल्कुल, मैं नन्हे शेर को दहाड़ना जरूर सिखा दूंगा। चलो नन्हे शेर, डरो मत, आओ साथ चलो। बेचारा नन्हा शेर हाथी के पीछे पीछे चल पड़ा, पर वो चलते चलते थक गया और बोला, मैं और नहीं चल सकता, इतना दूर, आप इतना दूर ले जाके क्यों सिखा रहे हैं मुझे? यहीं कहीं सिखा दीजिए ना। हाथी ने उसे कहा, नहीं नहीं, तुम्हें सीखने के लिए एकदम शांत जगह की जरूरत है, तो तुम एक काम करो, मेरी पीठ पे बैठ जाओ। आपकी पीठ पे? हाँ हाँ, मजा आएगा, बैठा लो मुझे अपनी पीठ पर बैठा लो। ला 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 ला, मैं तो हाथी की सवारी कर रहा हूँ। हाँ हाँ, अगर आपके साथ मुझे रोज दहाड़ना सीखना हो तो फिर आप मुझे ऐसे ही जंगल की सवारी कराएंगे ना? रोज? रोज की क्या जरूरत है, मैं तुम्हें आज ही दहाड़ना सिखा दूंगा। दहाड़ना कोई मुश्किल काम नहीं है, बस तुम मेरी आवाज को ध्यान से सुनना। ठीक है, मैं सुनूंगा। आपका जब मन करे तब आप मुझे अपनी पीठ से उतार देना। हाथी नन्हे शेर को जंगल के किनारे ले गया और टूटे तने के ऊपर नन्हे शेर को बैठा दिया। हाँ, अब हुई ना बराबर की बात। अब आप मुझे जो भी सिखाएंगे मैं अच्छे से देख और सुन सकूंगा। अब आप मुझे बताइए कि क्या करना है। देखो नन्हे शेर, अपनी सूंड उठाओ। सूंड? पर मेरे पास तो सूंड नहीं है। एक काम करते हैं, मैं अपना हाथ उठा लेता हूँ। अच्छा ठीक है, तो तुम अपना हाथ उठाओ और मैं अपनी सूंड उठाकर ऐसी आवाज निकालो। हाँ हाँ, मैं अच्छे से समझ गया कि दहाड़ना कैसे है। चलिए पापा के पास चलते हैं, मैं उनके सामने दहाड़ कर दिखाऊंगा। देखिए महाराज, नन्हा शेर दहाड़ना सीख गया। अरे वाह हाथी राजा, आपने तो बड़ी जल्दी ये काम करके दिखाया है। अच्छा नन्हे शेर, जरा दहाड़ के तो दिखाओ। तो नन्हे शेर ने वैसा ही किया जैसे हाथी ने उसे समझाया था। उसके पास सूंड तो नहीं थी, तो उसने अपना नन्हा पंजा उठाया और बोला, शेर जोर से गरजा और बोला, नहीं नहीं नहीं, इसे दहाड़ना नहीं कहते। नन्हे शेर, ये दहाड़ना नहीं होता, ये तो हाथी की तरह चिंघाड़ना होता है। देखिए महाराज, मैं हाथी हूं और मुझे हाथी की तरह चिंघाड़ना ही आता था, तो जो मुझे आता था वो ही मैं सिखाऊंगा ना। अगर आप इसे शेर की तरह दहाड़ना सिखाना चाहते हैं तो आप खुद क्यों नहीं सिखाते? हाथी के जाने के बाद नन्हा शेर गुफा में से बाहर आया और उसने पिताजी से पूछा, पिताजी क्या मैं खेलने जाऊं? हाँ हाँ, बस तुम खेलने जाओ, है ना? और कुछ ध्यान मत दो। कितनी कोशिश की है कि तुम दहाड़ना सीख जाओ, पर नहीं, तुम्हें तो बस खेलना है। जाओ, एक काम करो, खेलने जाओ और कुछ देर के लिए मेरी नजरों के सामने मत आना। बेचारा नन्हा शेर वो रोते रोते तालाब की तरफ जाने लगा। अरे नन्हे शेर, तुम रो क्यों रहे हो? क्या हुआ? तुम्हें किसी ने कुछ कहा क्या? हाँ हाँ, मुझे किसी ने कुछ कहा, मेरे पापा ने कहा, और उन सबको तो तुम कुछ कह भी नहीं सकते ना। मैंने इतनी कोशिश की कि बिल्ली मौसी से दहाड़ना सीखो। बिल्ली मौसी ने मुझे जैसे बताया मैंने वैसे किया। हाथी दादा ने भी जैसे बताया बिल्कुल वैसी ही आवाज निकाली, पर मैं तब भी नहीं दहाड़ा। इसमें मेरी क्या गलती है? पता नहीं मैं कब सीखूंगा दहाड़ना, और पता नहीं कब पापा खुश होंगे मुझसे। ओहो नन्हे शेर, अपना दिल छोटा मत करो। तुम जानते हो, मैंने एक पेड़ से दूसरे पेड़ छलांग लगाना अपने बड़े भाई से 6 महीने बाद सीखा था। हाँ, और अभी तक मुझे तो अपने सींगों का इस्तेमाल करना ही नहीं आया। तुम्हें पता है नन्हे शेर, मैं भी 10 दिन पहले ही तैरना सीखा हूँ। तो नन्हे शेर, डरो मत, हम सब अपने अपने समय पर अपनी अपनी चीजें सीख गए हैं, तो तुम भी दहाड़ना सीख जाओगे।
तो चलो अभी हम सब मिलके छुपन छुपाई खेलते हैं। ठीक है, तो मैं गिनती करूंगा, ठीक है? तुम सब छुप जाना। नन्हा शेर रोना बंद कर दिया उसने और वो दोस्तों के साथ खेलने के लिए तैयार हो। अभी सभी खेलना शुरू करने ही वाले थे कि वहां से एक चिड़िया आई जिसने जोर जोर से चिल्लाना शुरू किया, शिकारी शिकारी भागो भागो छुप जाओ, शिकारी आए जंगल में शिकारी आए। इतना सुनते ही सारे जानवर इधर उधर भागकर छुप गए। नन्हे शेर बड़े वाले पेड़ के पीछे छुप जाओ, गिलहरी ने जल्दी से आवाज लगाई। नन्हा शेर जिस पेड़ के पीछे छुपा उसे वहां से शिकारी साफ दिखाई दे रहा था। हाँ, ये कौन है और इसके हाथ में ये लंबा सा क्या है और हम इससे डर क्यों रहे हैं? सब लोग कहाँ चले गए मुझे यहाँ अकेला छोड़कर? तभी कुछ ऐसा हुआ जो नन्हे शेर ने कभी भी नहीं सोचा था। शिकारी ने अपनी बंदूक से एक जोरदार धमाकेदार गोली चलाई। गोली की आवाज सुन के नन्हा शेर बहुत जोर से डर गया और बहुत जोर से उसके मुंह से आवाज निकली, नन्हा शेर इतनी जोर से दहाड़ा कि शिकारी डर के मारे बहुत तेज भागा, इतना तेज कि वो कभी दोबारा जंगल में वापस नहीं आया। शिकारी के जाते ही नन्हे शेर के सारे दोस्त बाहर आ गए और खुशी से नाचने लगे। वाह वाह नन्हे शेर, तुमने दहाड़ना सीख लिया, वाह वाह नन्हे शेर, तुमने दहाड़ना सीख लिया। अपनी गुफा के पास शेर बहुत गहरी नींद में सो रहा था। नन्हे शेर की दहाड़ उन्हें भी सुनाई दी। क्या क्या ये नन्हे शेर की आवाज थी? क्योंकि मैं तो गहरी नींद में सो रहा था और हम दोनों के अलावा तो इस जंगल में कोई शेर है ही नहीं। ओहो, मुझे तो अपने कानों पर यकीन नहीं हो रहा। पापा पापा, मैंने दहाड़ना सीख लिया। क्या क्या आपने मेरी आवाज सुनी? हाँ, मेरे नन्हे शेर ने दहाड़ना सीख लिया। शाबाश नन्हे शेर। इतना कह के शेर राजा ने अपने बेटे को गले से लगा लिया।